जय श्री राधे। जय गरीबनाथ सरकार की जय हो। आज हम आपको खांसी का रामबाण उपाय बताएंगे जो घरेलू भी होगा और मेडिसिन वाला भी होगा। तो आइए देखते हैं। ये कुटा अदरक है 2 चम्मच और ये गुड़ है। गुड़ और कुटे अदरक को हम ऐसे गरम करेंगे, इसको खूब देर तक गरम करेंगे इसको। इसको हम तब तक गरम करेंगे जब तक ये खरा ना हो जाए, टाइट ना हो जाए, स्वादिष्ट ना हो जाए। और इसमें अदरक का जो भी रस है वो इसमें जलकर समाप्त हो जाए, तब हम इसको निकालकर गुनगुन अवस्था में सुबह शाम खाएंगे। और आप चाहें तो दिन में 3 बार भी खा सकते हैं। आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर आप मेडिसिन लेना चाहते हैं, ये कासामृत सिरप है वैद्यनाथ कंपनी का। इसको आप भी दिन में 3 बार ले सकते हैं गुनगुन पानी के साथ 10-10 ml। पतंजलि का श्वासवारी सिरप आता है, खांसी के लिए बहुत अच्छा होता है, आयुर्वेदिक है, हर्बल है, उसको भी आप ले सकते हैं। खांसी के लिए रामबाण उपाय है। एक अमरूद को आग में भूंजकर कसके गरम करके गुनगुन अवस्था में खाने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। घरेलू उपाय में सौंठ पिसा हुआ अदरक, सौंठ पिसा हुआ, पिपली पिसी हुई, काली मिर्च पिसी हुई, सबको मिलाकर सामान्य मात्रा में एक ही में मिला देना है और उसको आधा चम्मच चूर्ण शहद के साथ सुबह शाम दोपहर लेना है। खांसी ठीक हो जाएगी। और ये खाली पेट भी ले सकते हैं और खाना खाने के आधा घंटे के बाद भी। और जो लोग खाली पेट ले रहे हैं या खाना खाने के बाद ले रहे हैं तो उनको खाना नहीं है कुछ भी, अर्थात ये चटनी या सिरप पीने के बाद कुछ भी खाना पीना नहीं रहता है, तभी आपको दवाई फ़ायदा करेगी। और 1 गिलास गुनगुन पानी में थोड़ा सा हल्दी डालकर गरारा करने से भी लाभ होगा। तो इसमें बताए गए नुस्खे आप 2-3 भी कर सकते हैं। और ये चटनी हमारी तैयार होने वाली है। जिनको भी खांसी रहती है वो कोशिश करके गुनगुन पानी ही पिएं, चावल ना खाएं, गरम चीज़ें खाएं, मूंगफली नहीं खाना है। इत्यादि चीज़ों का परहेज़ करने पर खांसी जल्दी ठीक होगी। तेल वाली चीज़ें, घी वाली चीज़ें, बाज़ार की चीज़ें। जय श्री राम, जय श्री राधे, जय गरीबनाथ सरकार।